मॉर्निंग, जय श्री राम। गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। आज लोहिताक्ष को एक गुड न्यूज मिली है क्योंकि कल रात से हो रही थी बारिश और ये सोच रहा था कि काश आज छुट्टी हो जाए और जैसे ही रेडी हो गया स्कूल के लिए, खुशी देख रहे हो इसकी, और फिर पता चला कि आज छुट्टी है। मैं मुंह साइड क्यों बना लिया था? हा? नहीं, कुछ नहीं। मजे आ गए ना आज तो। हाँ, लेकिन आप तो 6:30 पे रेडी हो गए और फिर स्कूल जाने में क्या प्रॉब्लम है? तो छुट्टी आई है सामने से, तो उसका फायदा उठाओ ना। हाँ, ये खुशी तो खैर स्कूल जाने वाले बच्चे ही जानते हैं कि रेडी हो जाओ और फिर पता चले कि आज छुट्टी है, तो खुशी खुशी। पूरा रोड पे भी पानी भरा हुआ है।